चैप्टर नंबर 15 आयरलूम सीड्स बाय सोनाली प्रसाद. इंडिया हैज मैनी ट्राइब्स. ट्राइब्स ट्राइबल पीपल आर दोज पीपल हु लिव देयर लाइफ स्टाइल इन देयर ट्रेडिशनल मेथड, इन देयर ओल्ड मेथड. दे डोंट फॉलो द मॉडर्निज्म एंड दे स्टिक टू देयर ओल्ड ट्रेडिशंस टोल्ड taught to them by their ancestors, which with rich tradition and practices, practice means culture, the way of life they live, that have survived for centuries. Now, centuries have passed, but they are still following the same lifestyle. These people share a close bond with nature as seen in their customs. And the customs, the traditions which they follow, the lifestyle which they follow, the work they do, the culture, religious activities, cultural activities, festival they celebrate, in that a bond, a relationship, close relationship with nature is being seen. We are going to read this paragraph on one such a tribe and their special connection to their roots, means to their ancestors, whatever tradition is taught to them by their family, old families. It is sowing season, means the season of the farm when seeds are sown, burrowed inside the mud. For the Dongriya Kondhs is the name of the tribe. The Dongriyas, one of the most vulnerable. Vulnerable means without much protection. They are not being protected too much. They are under the natural circumstances they are living, means they are not under any special protection. Vulnerable tribes of India. They are unprotected tribes. They live in their natural habitats. Live in remote hamlets. Remote means far away places, at the boundaries of any region. Hamlets are villages. In remote hamlets scattered, spread throughout the Niyamgiri Hill range in southern Orissa. ठीक है, Niyamgiri Hill range is in southern Orissa. There these type of tribal people live. Hamlets is the name of the village. Hamlets means villages. In the village of Rodango, 30-year-old Gatri Kadraka laid out a colorful array of seeds in her courtyard. Now the author Sonali Prasad has chosen a particular lady, Gatri Kadraka. Gatri Kadraka is 30 years old and she is a tribal woman. She lives in Rodango village. And what she did, she had made array of seeds, means collection of seeds she have in her courtyard, in her field. Three indigenous, means native to a place, means to indigenous varieties, means native to that place, popular in that place and which is able to grow in that region. That type of varieties of finger millet, two varieties of foxtail millet, pearl millet, brandyard millet and upland variety of paddy or rice, two local varieties of sorghum, maize, cowpeas, castor beans, cucumber, pumpkin, gourd, spinach, tubers of tapioca. Tuber roots are fleshy underground part of plant such as potato. जो potato तो tuber roots कहलाते हैं, जो ठीक होते हैं. Forest turmeric and many more. These are heirloom seeds that have been carefully cultivated and passed down through many generations. तो जो वो कर रही है वो उसकी generations में, in her generation this has been followed by. और हर तरह की millets वहाँ पे grow हो रहे हैं, rice grow किया जाता है, बहुत सारी variety के
शोरगुम्स पैदा होते हैं मेज, कॉर्न पैदा होता है काउ पीस, पीस पैदा होता है कैस्टर बीन्स पैदा होते हैं क्यूकम्बर पम्पकिन, दीज आर द नेम्स ऑफ द वेजिटेबल्स, यू मस्ट बी नोइंग द मीनिंग ऑफ देम इन हिंदी. सो दिस ऑल शी इज डूइंग एज शी इज बीन टॉट बाय हर जनरेशन ओल्डर पीपल. दीज आर प्रेजेंट्स फ्रॉम नियाम राजा द किंग ऑफ ऑल माउंटेन गॉड्स इन नियामगिरी, शी सेड ऑन आस्किंग के वाई शी इज फॉलोइंग दिस ट्रेडिशन एंड दीज आर द नेम्स ऑफ सच थिंग्स विच आर नॉट प्रेजेंट नाउ नाउ डेज. पीपल डोंट यूज ऑल दीज मिलेट्स टाइप्स ऑफ मिलेट्स एंड मतलब सो मेनी ऑफ थिंग्स आर देयर विच पीपल डोंट यूज नाउ. देन शी सेड कि इट इज ट्रेडिशनल गॉड प्रेजेंट्स सो शी हैज टू कीप इट अप. द डोंग रियाज कॉल देमसेल्व्स रॉयल डिसेंडेंट्स ऑफ नियाम राजा एंड देयर डीप reverence for the natural resources they have been given is a part of their everyday lives. Then what is the beliefs of Dongriyas? Dongriya believe themselves that they are royal descendants, means they are descendants, they are from the family of Niyam Raja, and in their deep reverence means great respect, in his deep respect for the natural resource, and Niyam Raja was a person who respected the god, who respected the nature, have been given is a part of their everyday life. So they are also respecting, and it is their daily life that they have to do the things which are for the protection, for the conservation of the nature. As abundant as Kadraka's collection is, Dongriya cones once had many more varieties of heirloom seeds. They started losing their self-sufficient food systems when the forest became thinner due to the unrestrained felling of trees and the introduction of subsidized paddy cultivation in the late 1990s from a rich traditional farming. Then further, as abandoned too many as Kadraka's collection is the Dongriya's cone, hai na? Once had made more varieties of heirloom seeds. They have made too many heirloom seeds. They started losing their self-sufficient food system. They started to lose their primitive subsistence farming material. Why? Because the forests are becoming thin. Day by day, forests are becoming thin because of the overpopulation. And unrestrained means not controlled. No restriction is been there on cutting down of trees. This is one problem, and the other problem is subsidized paddy, yani ki reduced cost. Subsidy kar di gayi paddy ki, rice ko sasta kar diya gaya hai taki sab log kha paaye. Usse bhi farak pada hai. Cultivation in the late 1990 centuries ke end mein do kaam hue. तो फॉरेस्ट तो कट ही रहे हैं बिकॉज ऑफ दी ओवर पॉपुलेशन, और पैडी का सस्ते होने से, पैडी की चीज़ कल्टीवेशन कम करने से उस पर फर्क पड़ा है. फ्रॉम अ रिच ट्रेडिशनल फार्मिंग सिस्टम द डोंगरियास मूव्ड टू राइस मोनोकल्चर. जो उनका ट्रेडिशनल फार्मिंग मेथड था, और ये जो वेराइटीज ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ मिलेट्स वगैरह हैं, फॉरगॉटन वेराइटीज ऑफ पैडी मिलेट्स बीन्स ऑयल सीड्स एंड पल्सेस स्टोर्ड इन डोंगरिया हाउस होल्ड, जो ये सब चीज़ें थी इसमें कम करके उन्होंने क्या करना शुरू किया. आप नाउ दे आर पेइंग अटेंशन ऑन मोनोकल्चर. किसका मोनोकल्चर कर रहे हैं? राइस का. मोनो मीन्स प्रैक्टिस ऑफ ग्रोइंग जस्ट वन क्रॉप. मोनो इज बीन एंड कल्चर मीन्स डूइंग फार्मिंग विच ऑफर्ड हायर यील्ड्स, ताकि उसके जो हार्वेस्ट हो वो ज़्यादा हो. बट दे लॉस्ट न्यूमरस ओल्ड ग्रेन वेराइटीज इन द प्रोसेस. इस वजह से उनकी पुरानी बहुत सारी वैरायटीज अब वो दे डोंट पे अटेंशन ऑन इट. सेस दिपजीत सारंगी, फाउंडर ऑफ एन ओरिसा बेस्ड एनजीओ. तो ये किसने उनको, हु टोल्ड दिस इंफॉर्मेशन? शी गॉट बाय दिपजीत सारंगी, जो ओरिसा के ओरिशियन एनजीओ कंपनी में ऑर्गेनाइजेशन में ही इज वर्किंग, दैट वर्क्स ऑन फूड एंड रिसोर्स मैनेजमेंट विद ट्राइबल कम्युनिटीज. जो जिनका मेन वर्क यही है, जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं
उनकी फूड रिसोर्सेज क्या है, फूड रिसोर्स मैनेजमेंट क्या है उनका, ट्राइबल कम्युनिटीज का, उसी पे वर्क करते हैं। दे ट्रेडिशनली फार्म्ड फॉर देयर ओन फूड बट विद राइस केम कॉन्सेप्ट ऑफ प्रॉफिट एंड यील्ड। देयर प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग इज द मेन स्टाइल। दे ग्रो फूड टू सेटिस्फाई देयर ओन नीड बट वेन एक्स्ट्रा इज बीन एक्स्ट्रा यील्ड एक्स्ट्रा हार्वेस्ट इज बीन सीन देन दे सेल इट फॉर द प्रॉफिट। दे स्टार्टेड रिलाइंग ऑन कमर्शियल सीड सप्लायर्स, नाउ दे रिलाई ऑन दे डिपेंड ऑन कमर्शियल सीड सप्लायर्स। एज राइस कल्टिवेशन बिकेम कॉमन इट्स चेंज द न्यूट्रिएंट डेंस मेडली ऑफ ट्रेडिशनल ग्रेन्स। जैसे जैसे एज राइस कल्टिवेशन बिकेम कॉमन, एज राइस कल्टिवेशन पैडी ग्रोइंग पैडी बिकेम कॉमन, इट्स चेंज द न्यूट्रिएंट्स, उससे उसकी न्यूट्रिशन क्या हो गया, चेंज हुआ। डेंस मेडली मीन्स मिक्सचर ऑफ ट्रेडिशनल ग्रेन्स, उसमें ट्रेडिशनल ग्रेन्स के साथ उसको मिक्स किया गया। एंड लेग्यूमिट्स दैट वंस फिल्ड द डोंगरिया कॉर्न्स फूड प्लेट्स, लेग्यूम्स के साथ राइस को मिक्स करके जो एक उनका ट्रेडिशनल स्टाइल था खाने का, फूड प्लेट मीन्स सर्विंग फॉर डिनर और लंच। मैनी कम्युनिटीज बिगैन अ स्लो डिसेंट इनटू फूड इनसिक्योरिटी, और बहुत सारी कम्युनिटीज फूड इनसिक्योरिटी की प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। दे वर्क टू सेटिस्फाई देयर हंगर फर्स्ट देन दे फॉलो द ट्रेडिशन, दैट इज दे डिड नॉट ऑलवेज हैव सफिशियंट क्वान्टिटी ऑफ अफोर्डेबल न्यूट्रिशियस फूड ईट। ज़्यादातर उनको मैक्सिमम टाइम दे डोंट गेट सफिशियंट अमाउंट ऑफ फूड विच इज न्यूट्रिटिव टू ईट। ओरिसा इज नाउ फेसिंग एन एग्रीकल्चरल क्राइसिस, ओरिसा में आप एग्रीकल्चरल क्राइसिस चल रहा है। क्राइसिस टाइम ऑफ ग्रेट डेंजर और डिफिकल्टी ड्यू टू रिपीटेड ड्रॉट्स, सो मैनी ड्रॉट्स आर, कभी सूखा पड़ रहा है बार बार, एंड इररेगुलर रेनफॉल, एंड रेनफॉल इज ऑल्सो नॉट रेगुलर, दैट अफेक्ट वाटर डिपेंडेंट क्रॉप्स सच एज राइस, जिससे राइस जैसी वाटर डिपेंडेंट क्रॉप्स पे फर्क पड़ता है। सो द डोंगरिया कॉर्न्स आर ऑन अ मिशन टू रिटर्न टू देयर फार्मिंग रूट्स, सो नाउ दे हैव डिसाइडेड टू कम बैक टू देयर ट्रेडिशनल फार्मिंग, एंड सो व्हेन दे आर गोइंग बैक मीन्स दे आर गोइंग बैक टू देयर रूट्स जहाँ से उन्होंने शुरू किया था। बिगिनिंग विद रिवाइविंग लॉस सीड वेराइटीज, रिवाइव करेंगे, ढूंढ के लाएंगे दोबारा से, मेकिंग समथिंग स्टार्ट बींग यूज और डन अगेन। लॉस सीड्स वेराइटी, जो सीड्स उनकी अब लॉस्ट वेराइटीज है जिनपे उन्होंने काम करना बंद कर दिया था। डोंगरिया वेमेन आर लीडिंग दिस एफर्ट, और जो वहाँ की औरतें हैं वो सबको इसमें उसको लीड कर रहे हैं। अब बिजूनी प्रेयर, हाई अप इन द विलेज ऑफ हुंदीजाली एवरी हाउस होल्ड हैज अ डिफरेंट वे ऑफ सेफ गार्डिंग सीड्स। हर इस ट्राइबल कम्युनिटी में के घरों में अलग अलग जगहों पे, जैसे विलेज ऑफ हुंदीजाली में अपने सीड्स को सेफ गार्ड करते हैं कैसे, इन अ डिफरेंट वे। सम विमेन ग्राइंड नीम लीव्स एंड मिक्स देम विद सीड्स, कुछ विमेन्स जो है नीम लीव्स को ग्राइंड करके उसमें मिलाती हैं सीड्स को इंसेक्टिसाइड्स की तरह, अ केमिकल यूज फॉर किलिंग इंसेक्ट्स। अदर लाइन देयर बास्केट विद काउ डंग एज अ डिसइंफेक्टेंट, कुछ जो है काउ डंग को यूज करते हैं, ठीक है, एंड दे पुट इट इन अ लाइन सो दैट दे कैन प्रोटेक्ट देयर सीड्स फ्रॉम इंसेक्ट्स। दे सेव द सीड्स फ्रॉम द प्रीवियस हार्वेस्ट सम टू बी ग्रोन नेक्स्ट सीजन, सारा एक हार्वेस्ट में सारे सीड्स यूज नहीं करते हैं, नेक्स्ट सीजन के लिए भी प्रिजर्व करके रखते हैं। सो दे सेव द सीड्स फ्रॉम द प्रीवियस harvest some to grown in the next season, some for food, and they keep rest for barter, for exchange within the community, इनकी अपनी community में, ताकि अगर आपके पास एक variety का seed है, if you have any one type, you can exchange it with the other type. If a household falls short for seeds, the other families pitch in. If there is a marriage or celebration, the entire village contributes the seeds belong to no one and everyone. तो इस तरह ऐसा नहीं कि सीड्स किसी एक ही के पास के हैं, ऐसे देखा जाए एक के हैं और देखा जाए एवरीवन के हैं, क्योंकि जब किसी
फैमिली में सीट्स की कमी होती है उनकी स्पेशल ओकेजन्स में मैरिज वगैरह में, तो पिच करते हैं वो, एंटर करते हैं वो, कंट्रीब्यूट करते हैं और सब मिल के ही पूरा विलेज उस मैरिज को में अपना देता। तो इस तरह देखा जाए तो उनकी जो सीट्स हैं, उनकी जो बिलोंगिंग्स हैं, वो सबके लिए हैं और अपने अकेले के लिए भी हैं। दिस मीन्स दैट दे हैव द सेंस ऑफ शेयरिंग। द कम्युनिटी डजंट सेल देयर सीट्स इन द मार्केट। दिस कम्युनिटी दे डोंट गो एंड सेल देयर सीट्स इन द मार्केट अनलेस देयर इज अ फाइनेंशियल और मेडिकल नीड। Until and unless they are in need of some money for medical purpose. Instead, they sell native crops that grow wild, such as jackfruit, bamboo shoots, oranges, or honey, wild flowers, and mangoes. Gifts from Niyam Raja. Niyam Raja means जो नियमत उनको मिली है nature की तरफ से, जो natural चीजें उनको मिली हुई हैं, जो wild grow करते हैं. Wild growing means the things which grow in nature without any special effort. उन चीज़ों को दे गो एंड सेल इन द मार्केट। और किन चीज़ों की यहाँ पे बात हो रही है? जैक फ्रूट, कटहल को बोला जाता है, बैम्बू, यू नो व्हाट इज बैम्बू शूट्स, ऑरेंजेस, हनी, वाइल्ड फ्लावर्स, ऑल दीज दे गो एंड सेल इन द मार्केट। इन एवरी विलेज कम्युनिटी द फार्मर, द सीनियर विलेज प्रीस्टेस और बिजूनी कौन होती है? बिजूनी प्रीस्ट होती हैं, विमेन प्रीस्ट, होली पर्सन, एंड द मैसेंजर और बारिक मैसेंजर होता है, आर द थ्री की पीपल अराउंड होम सीड कलेक्शन, कल्टीवेशन एंड फार्मिंग फेस्टिवल्स रिवॉल्व। तो उनको लीड करने वाले तीन लोग होते हैं। इन टाइम्स ऑफ क्राइसिस दी बेजूनी सेट्स आउट ऑन लॉन्ग एक्सपीडिशंस टू रिमोट हिल टॉप्स टू ब्रिंग बैक लॉन्ग लॉस्ट सीड्स। शी विजिट्स नियर बाय विलेजेस वेयर एन हायरलूम क्रॉप हैज बीन प्रिजर्व्ड। इन टाइम्स ऑफ क्राइसिस, जब क्राइसिस होता है, जब कमी हो जाती है, टाइम ऑफ ग्रेट डेंजर और डिफिकल्टी, द बिजूनी कौन है? बिजूनी इज अ प्रीस्ट लीडर विमेन सेट्स आउट, वो बाहर जाती हैं एक्सपेक्टेशन पे जिसके रिकवरी के लिए, टू रिमोट हिल टॉप्स, दूर दराज के हिल की चोटियों पर, ताकि जो लॉस्ट सीड्स हैं वो उनको वापस ला सकें। वो नियर बाई विलेजेस में भी विजिट करती हैं, एंड हेयरलूम क्रॉप्स हैज बीन प्रिजर्व, ताकि हेयरलूम क्रॉप्स को प्रिजर्व किया जा सके। रेस्ट विल डू आफ्टरवर्ड्स। Making an offering to a village bijuni of a pigeon, a hen or a goat. These are the offerings which are given, gifts given to bijuni by the people. She bring back a portion of the seeds for the farmer in her own community, and then that priest lady will come back with the seeds for her farmers. Before the planting season begins, the village celebrates the seed festival of bijun Parb. Bijun Parb. Parb is festival. Bijun Parb, Bij. Bij is seed and Parb is festival. The women of the village clean the seeds, weave baskets, they make new baskets for them, and then place them before the Bijuni, the priest of the community, priest of the this Dongriya Konds tribe. The Bijuni offers the seeds to Mother Earth, chanting names of deities, the mountain, river and trees. The Bijuni, the priest woman, the head of the tribe, she offers the seeds, she gives the seeds to the Mother Earth, nature. Chanting names means taking names, repeating names of deities, of the idols. They worship the gods, mountain god, river god and trees. We pray that they stay happy with us. What they do in the prayer? They make a sense of prayer. They ask for happiness. Says Kumtari Sikoka, the oldest Bijuni in Hindu Jali tribe. After a successful harvest, the priestess returns double the amount of seeds. And when the farm yield, whatever the harvest, whatever the crop is, if the crop is very good, then in return Bijuni gives them double crop again. To spread the news of the rare seeds being saved, after successful, the Barik then travels door to door and village to village to spread the news of the rare seeds being saved.
एंड द बारिक असिस्टेंट ऑफ द प्रीस्ट लेडी प्रीस्ट यूज टू मूव फ्रॉम डोर टू डोर टू इन्फॉर्म दैट द वेराइटी ऑफ द ओरिजिनल सीड्स हैव बीन रेयर अनयूजुअल सीड्स हैव बीन सेव्ड. देयर आर साइन दैट द सीड कलेक्शन सिस्टम इज वर्किंग. रिमोट हैमलेट ऑफ द डोंगरिया कॉर्न्स हैव रिपोर्टेडली रेस्क्यूड द हार्डी कोडू मिलेट, अ वेराइटी हाई इन फाइबर एंड एनर्जी आफ्टर नियरली 40 ईयर्स. सो इन दिस पैराग्राफ द ऑथर इज सेइंग कि आफ्टर द हार्ड वर्क वट एवर द बिजूनी हर असिस्टेंट्स एंड द ट्राइबल पीपल आर डूइंग बिकॉज ऑफ देयर हार्ड वर्क आफ्टर 40 ईयर्स नाउ अगेन दे आर सक्सेसफुल इन गेटिंग कोडो मिलेट्स अगेन. हार्डी कोडो मिलेट्स मीन्स एबल टू विदस्टैंड डिफिकल्ट कंडीशन. दोज विच आर एबल टू फेस द एडवर्स कंडीशन ऑफ क्लाइमेट ऑल्सो. नाउ कम्स फार्मिंग इन हार्मनी विद द क्लाइमेट द ओल्ड फैशन्ड वे. हाउ दे यूज द ओल्ड एब्सोल्यूट ट्रेडिशनल मेथड ऑफ फार्मिंग making harmony, making friendship, making brotherhood means making mingling up with the climate, mingling up with the nature. The dongria plant mostly on hill slopes. They mostly sow their seeds on the hill slopes. They plant the trees on hill slopes, slopes of the hills. An entire community working together in the in lines on one piece of land, and they work on one piece of land is in and that sowing is in a line in a queue. They sow close to 50 varieties of seeds and nearly 50 varieties of seeds they sow. They grow intermix on a single farm and they are working on a single farm. Millets, grains, pulses, beans, oil seeds, tubers and vegetables are grown there. They plant from late April until the end of August. This is their harvest crop season and harvest crop by crop, and whenever the when the crop is ready they used to harvest it from October until the end of February. So in summers they are sowing and in winters they are taking the harvest. The tribe's practice of planting a wide variety of crops ensures that have food throughout the years. और वैरायटी ऑफ क्रॉप्स ग्रो करने का मतलब ये होता है कि उनको साल भर खाना मिलेगा. इससे उनको सिक्योरिटी मिलती है कि दे विल बी नॉट फूडलेस इन एनी पार्ट ऑफ द ईयर. रिगार्डलेस ऑफ द क्लाइमेट ऑल द क्रॉप फेल्ड इन लार्ज पार्ट ऑफ ओरिसा इन 2017 ड्यू टू ड्रॉट पेस्ट डिजीज एंड अनटाइमली रेनफॉल डोंगरिया कॉर्न फार्मर स्टिल ब्रॉट होम अ डिसेंट हार्वेस्ट. इसका एग्जाम्पल इन्होंने दिया कि 2017 में ड्रॉट आया था ओरिसा में, टाइमली रेनफॉल भी हुई थी, ड्रॉट भी आया था, डिजीज भी फैली थी, फिर भी उस कंडीशन में भी जो डोंगरिया कॉर्न फार्मर्स थे उनके पास डिसेंट हार्वेस्ट हुआ था. मीन्स सफिशियंट अमाउंट ऑफ हार्वेस्ट उनको मिला था इन एडवर्स कंडीशंस ऑल्सो. वी हैव नेवर हैड अ सिचुएशन वेयर ऑल आर क्रॉप्स हैव फेल्ड, सेज 42 ईयर ओल्ड कालिया नोनराका. कालिया नोनराका जो 42 इयर्स का है उसने बोला कि हमें कभी भी 42 इयर्स में मैं देख रहा हूँ 42 इयर्स की उसकी लाइफ है, तो उसे ही हमको पूरे 42 इयर्स हो गए पर मैंने आज तक ये नहीं देखा कि कभी भी ऐसा हुआ कि सारे क्रॉप्स में से सारे फेल हो गए हों. फ्रॉम बर्मागुडा विलेज इन फुटहिल्स ऑफ नियामगिरी. नियामगिरी के बर्मागुडा विलेज का रहने वाला कालिया नोनराका. समथिंग और द अदर विल ग्रो इन लेस रेनफॉल. जब पानी बारिश कम होती है when the rainfall is less then also some or the other crop grow because they grow variety of crops. Most of the seeds the dongria plant such as finger millet, pearl millet and sorghum tolerate drought and heat well. Then he further says that dongria plants हो गए, finger millet हो गया, pearl millet हो गया, sorghum है, ये ऐसे crops हैं जो ड्रॉट को भी फेस कर लेते हैं और ज़्यादा गर्मी भी फेस कर लेते हैं. ग्रोइंग वेरियस क्रॉप्स टुगेदर अलाउज द सॉइल टू कीप मोस्ट ऑफ इट्स न्यूट्रिटिव प्रॉपर्टीज. और जब वैरायटी ऑफ क्रॉप्स को एक साथ ग्रो करते हैं तो सॉइल की न्यूट्रिशन बना रहता है, यानी फर्टिलिटी बनी रहती है. वॉट न्यूट्रेंट्स सम क्रॉप्स एब्जॉर्ब फ्रॉम द सॉइल. कुछ क्रॉप्स न्यूट्रेंट सॉइल से एब्जॉर्ब करते हैं
और कुछ उसको पुट बैक करते हैं, कुछ क्रॉप्स ऐसे हैं जो न्यूट्रिएंट्स को वापस सॉइल में डाल देते हैं। फर्दर मोर द डिफरेंस इन द हाइट ऑफ द क्रॉप्स लेट्स द रेन एंड सीव, और कुछ क्रॉप्स ऐसे हैं जो अपनी हाइट की वजह से रेन को और सनलाइट को सीव करते हैं, यानी छलनी से छान के भेजते हैं नीचे, उनको हर्डल करते हैं, उनको रोक के सारा ही नीचे नहीं भेजते। थ्रू वेजिटेशन बिफोर रीचिंग द ग्राउंड, वेजिटेशन तक आने में और ग्राउंड तक पहुंचने में उसको सीव कर देते हैं, उसको रोकते हैं, फिल्टर कर देते हैं। सरफेस प्रोटेक्टिंग द सॉइल डाउन द हिल स्लोप्स, श्रबी क्रॉप्स लाइक पीनट स्लो द स्पीड ऑफ रेन वाटर प्रोटेक्टिंग मोर वल्नरेबल क्रॉप्स, जो एंडेंजर्ड वल्नरेबल जो ओपन है विदाउट प्रोटेक्शन जो ग्रो होते हैं क्रॉप्स, उनको क्या करते हैं प्रोटेक्ट करते हैं रेन वाटर से। क्या चीज़ें डाउन द हिल स्लोप्स, श्रबी क्रॉप्स, पीनट्स स्लो द स्पीड, जो पीनट्स और श्रबी क्रॉप्स ग्रो करते हैं हिल्स की साइड्स में वो वल्नरेबल क्रॉप्स को प्रोटेक्ट करते हैं। फार्मिंग मोस्टली हैपन्स विदाउट एनी केमिकल एडिशन टू द सॉइल, और ज़्यादातर फार्मिंग बिना किसी केमिकल को मिलाए होती है, ग्राउंड में कोई भी केमिकल मिलाया नहीं जाता। द डोंगरियाज आर नॉट टू कंसर्न अबाउट पेस्ट एंड इंसेक्ट, इसीलिए उनको अपने पेस्ट और इंसेक्ट डिजीजेस की से कोई भी कीड़े मकौड़े का कोई उनको फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उनको पता है ऐसा उनके क्रॉप्स के साथ नहीं हो रहा। इफ यू ईट सो विल द बर्ड्स इंसेक्ट्स फ्लाइज एंड एंट्स, सेज 30-year-old दरबू जेकिसा, जब दरबू जैसी किसान ने स्कोर क्लियर किया कि जैसे हमें भूख लगती है जो 30 years old है वगैरह, जैसे हमको भूख लगती है, जैसे हमें खाने की ज़रूरत है, वैसे ही उन जानवरों को भी, बर्ड्स को, इंसेक्ट्स को और फ्लाइज को भी खाने की ज़रूरत है और चींटियों को भी खाने की ज़रूरत है, तो हम लोगों को उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। द अर्थ डज नॉट बिलोंग जस्ट टू अस, उसने कहा कि केवल हमारे लिए हमारा ये नेचर नहीं है, नेचर को बनाया ऊपर वाले ने तो वो सबके लिए इक्वल है। फूड फॉर ऑल का मतलब कि दे फूड फॉर ऑल, द गेटिंग फूड फॉर ऑल। इवन दो द फार्मर्स स्वेयर बाय द बेनिफिट्स ऑफ ट्रेडिशनल क्रॉप, सर्टेन कम्युनिटीज इन द फुट हिल्स एंड लोअर रेंजेस ऑफ नियामगिरी नाउ यूज गवर्नमेंट सब्सिडाइज्ड राइस फॉर पोर्शंस ऑफ देयर मील्स। ठीक है, इवन फार्मर्स स्वेयर करते हैं, वो कसम खाते हैं, ओथ लेते हैं कि वो ट्रेडिशनल फार्मिंग ही अपना रहे हैं, फिर भी कुछ कम्युनिटीज ऐसी हैं, इसमें कुछ सोसाइटी सोशल ग्रुप्स ऐसे हैं जो ये है क्या कहते हैं गवर्नमेंट का पैडी है, गवर्नमेंट का राइस है, उसको यूज़ कर रहे हैं, सब्सिडाइज राइस जो है उसको मील्स में यूज़ करते हैं। हाउएवर द रिमोट हैमलेट्स नेस्टल डीपर इनटू द माउंटेन स्टिल हैव मोर मिलेट्स इन देयर डाइट, और बट इन द रिमोट हैमलेट्स जो बहुत दूर दराज के जो गाँव हैं जो डीप में हैं, वहाँ पर अभी भी जो माउंटेंस पर रहते हैं वहाँ पर अभी भी उनकी डाइट में मिलेट्स ही यूज़ होते हैं। रागी और फिंगर मिलेट गिव्स अस स्ट्रेंथ, राइस जस्ट फिल्स आवर स्टमक, कहने के मिलेट से हमें स्ट्रेंथ मिलती है और राइस केवल पेट भरता है, सेट 18-year-old लक्ष्मी कदरा का फ्रॉम रोडांगो विलेज की लक्ष्मी कदरा का ने बताया कि स्ट्रेंथ तो मिलेट से ही मिलती है, राइस से केवल पेट भरता है। लक्ष्मी नारायण पुष्टि अ पब्लिक हेल्थ ऑफिसर इन द डिस्ट्रिक्ट ऑफ रायगढ़ एडवोकेट्स ओल्ड एग्रीकल्चर वेज एंड ईटिंग हैबिट फॉर द रिमोट ट्राइब, तो जो रिमोट एरियाज में रहने वाली ट्राइब्स हैं उनको एडवोकेट किया, उनका फेवर किया और बोला सपोर्ट, पब्लिक सपोर्ट दिया, मतलब उनको उनकी सपोर्ट में बोला। कौन बोल रहा है? लक्ष्मी नारायण पुष्टि बोल रहे हैं, रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट ऑफ रायगढ़ के रहने वाले, कि एग्रीकल्चरल जिनके वो हैं वेज हैं वो उसको एडवोकेट कर रहे हैं। व्हेन दे ईट मिक्स ऑफ वैरायटी ऑफ मिलेट्स वेजिटेबल एंड लेंटिल्स दे गेट मोर फाइबर, यानी जब वो ऐसा खाना खाते हैं मिक्स खाना खाते हैं तो उनको ज़्यादा फाइबर मिलता है। फाइबर दे आर नॉट ओनली गेटिंग फाइबर, दे गेट प्रोटीन एंटी ऑक्सीडेंट्स एंड मिनरल्स सच एज मैग्नीशियम एंड पोटेशियम इन कंपेरिजन टू ओनली राइस, तो मिलेट्स खा के और वैरायटी ऑफ फूड खा के जो उनका ट्रेडिशनल खाना है उसको खा के उनको ज़्यादा एनर्जी मिलती है। ही सेड जस्ट लाइक देयर फार्म्स गुड न्यूट्रिशन इज ऑल अबाउट हाउ डाइवर्स देयर प्लेट इज, गुड न्यूट्रिशन का मतलब कितनी डाइवर्सिटी से भरी, मतलब कितनी वैरायटी ऑफ फूड से भरी हुई उनकी प्लेट है, उनकी डिनर प्लेट या लंच प्लेट है। तो डोंगरियाज होप दैट रिवाइविंग द कल्चर ऑफ मल्टीपल क्रॉप्स विल जेनरेट इनफ प्रोड्यूस फॉर एवरी हाउस होल्ड, डोंगरियों का की होप है, का ये मानना है, दे थिंक दैट इफ वी रिवाइव करेंगे अपनी मल्टीपल क्रॉप्स की को जेनरेशन को
तो क्या होगा, उनको हर हाउस होल्ड को हर एक घर में सफिशियंट अमाउंट में खाना पहुंचेगा। दैट वुड गो अ लॉन्ग वे इन टेकिंग केयर ऑफ हेल्थ इशू लाइक मॉल न्यूट्रिशन एंड अनीमिया। और इससे इट दे विल प्रोटेक्ट देमसेल्फ फ्रॉम मॉल न्यूट्रिशन, खाने की कमी, न्यूट्रिशन की, न्यूट्रिटिव खाने की कमी से भी और अनीमिया से भी वो लोग बचेंगे, दैट आर कॉमन अमंग द ट्राइब्स, जो ट्राइब में कॉमन है। रिटर्न टू रूट्स। ओवर द पास्ट 50 ईयर्स द एरिया अंडर मिलेट कल्टिवेशन अक्रॉस इंडिया हैज श्रंक बाय नियरली 60%। पिछले 50 सालों में, इन प्रीवियस 50 ईयर्स, द होल कंट्री इज लैकिंग इन प्रोडक्शन ऑफ मिलेट बाय 60%। इन नियामगिरी द वैरायटी ऑफ न्यूट्रिशियस हेयरलूम सीड्स विदर्ड अपेस नॉट ओनली विद द इंट्रोडक्शन ऑफ राइस बट ऑल्सो विद द प्रमोशन ऑफ कैश क्रॉप्स लाइक पाइन एप्पल, टर्मरिक एंड जिंजर अमंग द ट्राइब्स इन 1988। और नियामगिरी विलेज में भी, हैमलेट में भी, वैरायटी ऑफ न्यूट्रिशियस हेयरलूम सीड्स जो है विद स्प्रेड हुआ है, उनको पेश हुआ, उसमें वहाँ पे थोड़ी जगह राइस ने भी ले ली और उन कैश क्रॉप्स ने भी ले ली, जैसे कि पाइन एप्पल, टर्मरिक और जिंजर, अदरक, हल्दी और पाइन एप्पल अमंग दी ट्राइब्स इन 1988 से। विलेज हेड जेसिका वॉन्ट टू चेंज द वरिंग लैंड यूज पैटर्न इन हर सेक्रेड माउंटेन, आई वॉन्ट टू ब्रिंग मोर लैंड फ्रॉम द हिल्स अंडर ट्रेडिशनल क्रॉप सीज। वहाँ की जो हेड है यानी प्रिस्टेस है, वो कह रही है वो बहुत परेशान है, वो चाहती है कि जो भी माउंटेन लैंड वो लोग सो करते हैं, जिसको यूज करते हैं फार्मिंग में, वो चाहती है कि वहाँ पे क्या हो, ट्रेडिशनल क्रॉप्स ग्रो किए जाएं। वेकिंग अप टू द बेनिफिट्स ऑफ द लॉन्ग निग्लेक्टेड मिलेट्स एज वेल एज टू द नीड्स ऑफ द स्मॉल स्केल फार्मर्स हु कल्टिवेट दीज हार्डी क्रॉप्स। वो वेकअप करना चाहती है, शी वॉन्ट्स टू मेक अवेयर ऑफ द बेनिफिट्स ऑफ द लॉन्ग निग्लेक्टेड मिलेट्स, द मिलेट्स विच वी हैव निग्लेक्टेड आर फुल ऑफ न्यूट्रिशन। शी मे वॉन्ट टू मेक पीपल अवेयर ऑफ इट एज वेल एज टू नीड ऑफ द स्मॉल स्केल फार्मर्स, एंड इट विल ऑल्सो फुलफिल द नीड्स ऑफ द स्मॉल स्केल फार्मर्स ऑफ द पुअर फार्मर्स हु कल्टिवेट दीज हार्डी क्रॉप्स, बिकॉज दे नीड हार्ड वर्क, दीज क्रॉप्स नीड अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क फॉर ग्रोइंग। द इंडियन गवर्नमेंट हैज स्टार्टेड प्रमोटिंग देम अंडर द नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, अंडर द, सो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज ऑल्सो टेकिंग स्टेप्स फॉर प्रमोशन ऑफ दिस क्रॉप एंड दे हैव मेड एन एक्ट, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, अंडर विच द ऑर्गेनाइजेशन इज वर्किंग टू प्रमोट सच क्रॉप्स टू ग्रो। दिस विल प्रोवाइड मिलेट्स टू रफली 8 and 13 million सिटीजन्स एट द सब्सिडाइज प्राइस ऑफ ₹1 to ₹3 पर किलोग्राम, एंड दीज पुअर पीपल विल गेट 1 kg आइदर इन ₹1 to ₹3 सब्सिडाइज फार्मिंग विल बी डन फॉर देम। विलेज हेड Jessica is keen to adopt the government's initiative, but she says that the soil's health is paramount to the dongriya cones of the greatest importance. Paramount है, बहुत important है। क्या चीज बहुत important है? Government initiative ले रही है, government is taking a step, but she says soil health is paramount. Dongriya village वाले जमीन की health को, soil की health को, soil की fertility को ज़्यादा इम्पॉर्टेंस देते हैं। यू कैन नॉट कीप प्रोड्यूसिंग मोर एंड मोर एट द कॉस्ट ऑफ आर सॉइल। कहने हम लोग लगातार सॉइल को बर्बाद करके क्रॉप्स ग्रो नहीं करते। वी डोंट ग्रो अगेन एंड मेकिंग द सॉइल अनफर्टाइल। इवन इफ इट इज फॉर अ फ्यू वेराइटीज ऑफ मिलेट, शी सेड द सॉइल इज अस, वी आर सॉइल, वी आर फ्रॉम द सॉइल एंड सॉइल इज फ्रॉम अस, सो वी कैन नॉट वेस्ट सॉइल, वी कैन नॉट हार्म द फर्टिलिटी ऑफ सॉइल। We live in these hills as one entity, हम एक unity की तरह इसमें रहते हैं, एक one being की तरह इसमें रहते हैं। We will take all the help that we get, but we will not blindly follow the way of modern agriculture। कहने हमको जो भी help की जरूरत होगी हम लोग बिल्कुल लेंगे, मगर modern agriculture की वजह से, केवल modern agriculture की वजह से we are not going to lose the fertility of land, क्योंकि land is everything to us। तो इस तरह, so in this chapter we came to know कि how in spite of being living in a traditional tribe, these people are so much aware of the necessity of nature, of the
they are aware of the facilities given to us by the nature and they are protecting it in every possible way. That's all with the chapter.